अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि जो चाहोगे तो मैं लास्ट में वर्क करने वाला हूँ। F2 वर्कआउट है और उसका नाम है एक्टिव F2 वर्कआउट। इसका काम मैं कैसा करता हूँ, बहुत ही अच्छा वर्कआउट है कि आप ज़्यादा वाइट लेंगे, आपका जो है इधर का फोकस अपर का फोकस बढ़ जाएगा। इसका तो जितना नीचे हो सके उतना ही कर लेगा ऐसे। उम्मीद करता हूँ जो मेरा चैनल है आसिफ लाइफ स्टाइल, प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए। ऑल द बेस्ट।